हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं छोटू और आपका स्वागत है हमारे छोटू कार टेक्नोलॉजी में। और मैं xcent का इंजन खोलने वाले हैं। इसके सामने फिटिंग हम खोल चुके हैं और इसके इंजेक्टर खोलेंगे। ये दो नंबर इंजेक्टर है। ये 3 नंबर इंजेक्टर है और ये 1 नंबर है। हमने इसके सामने फिटिंग जो खोल ली है सारी, और मैं इसका इंजन जो नीचे उतारते हैं। फ्रेंड्स, इसकी फिटिंग खुल चुकी है। गेयर साइड केबल वगैरह है, उसके फाउंडेशन से खुलने वाले हैं। नीचे के ये वायरिंग इसकी अलग हो चुकी है। चलो वगैरह सब फिटिंग, इसका पूरा कंप्लीट इंजन उतार रहे हैं। तो उसकी पूरी फिटिंग इंजन की खुलेगी। ये इसका फ्राइवर खुल चुका है और इसको बाहर निकालते हैं। ये इसका फ्राइवर खुल चुका है और इसको बाहर निकालते हैं। ये इसकी क्रैंक है और इसकी शार्क बेल्ट खोल रहे हैं।
अच्छा ये इसकी साइड प्लेट खुल चुकी है और ये बैलेंस है खुला है इसका। ये इसकी टाइमिंग चेन है। इसकी टाइमिंग जो खुल रहे हैं लगा वो भी देखिए। इसका बैलेंस खुल चुका है। ये इसका रजिस्टर है। चेन ये इसकी चेन खुल चुकी है। आएगी नहीं भाई नहीं लग रही चेन बटोड़ी को ये इसकी वाटर बॉडी है। ये इसकी वाटर बॉडी ये वाली। वाटर बॉडी
कंप्लीट कर चुकी है इससे। ये जो है इसकी पंप प्लेट है, ये हमने खोल दी है। अब हम आगे फिटिंग खोलते हैं। यहाँ से खोली है। अब इसकी कैम से आपको खोलते हैं दोनों। अब इसके बाद हम इसके हेड उतारेंगे। ये इसकी कैम से आप खुल चुकी है, एक और खुलने वाली है। तो तैयार में होता था भाई कंपनी 3 मेरी इंजन है, चौथा है, चौथी जगह मेरी 90,000 का ब्लॉक रैंक का ब्लॉक है बस। इसके एच है। अब हम इसके हेड खोलेंगे और इसके हेड के बोल्ट हैं। तो कोई बात नहीं, टूट रही है तो क्या है वो बिस्ते का बैटरी का सही है ये। अरे हाँ अगर टूटी अंदर मैं पेका देगी ना बैटरी का। ये इसके हेड खोल चुका है। 1 2 3 गोली कैसे बनता है? आपके ना सारा नहीं बैठा है। ये इसकी पिस्टन खुल रही है। साइड दिखाएगा, फोटो खींच जाता है, वीडियो बनाई जाता है बाबड़ा रही है। इसकी तीनों पिस्टन है। देखना भाई, ये इसका ब्लॉक है।